हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे और अच्छे ही रहना। एक्चुअली ना 2-3 दिन से ना मानू को ना छाती से गड़गड़ की आवाज़ आने लगी थी। तो बड़े भी नुस्खे बताते हैं, हमने वो कभी कभी अपना लेने चाहिए। तो फिर मैं बताया था मम्मी ने मेरे को कि जो लहसुन होता है उसको सरसों के तेल में पका के, और जब तक वो भून ना जाए अच्छी तरह से, उसको ना जब वो भून जाएगा अच्छी तरीके से तो ना उसको हम क्या करेंगे, पीस लेंगे। और पीसने के बाद हम उसको सूते कपड़े में छान लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, जो माँ का दूध होता है, नेचुरल दूध होता है, उसमें मिला के बच्चे को देना है आपको दिन में एक बार। क्योंकि लहसुन जो होता है वो गर्म होता है, तो आपको क्या करना है, एक बार ही देना है। और आप उसको जैसे एक दिन छोड़ के दूसरे दिन दे सकते हैं, मतलब कंटिन्यू देना, क्योंकि इसकी तासीर थोड़ी सी गर्म होती है। हो सकता है आपको एक दिन में आराम आ जाए, हो सकता है आपको हफ्ता भी लग जाए, लेकिन आपको इससे आराम जरूर मिलेगा। तो आप ये रेमेडी अपना सकते हैं। अगर किसी का छोटा बेबी है, उसको उसकी छाती से गड़गड़ की आवाज़ आती है, तो आप ये नुस्खा अपना सकते हैं। ये नुस्खा काफ़ी टाइम से चलता आ रहा है, तो मैं वही अब करूँगी और आपको भी दिखाती हूँ मैं कैसे करती हूँ। यहाँ पे मैंने दीवा ले लिया एक, और इसमें एक बत्ती बना दी। अब इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। दीवे की बत्ती को जला लेंगे। मोटी सी कली लेनी है गाइस हमें लहसुन की, तो मैंने लहसुन को इसमें डाल दिया सुई में। और अब मैं क्या करती हूँ, उसको या तो चिमटे से पकड़ती हूँ, क्योंकि गर्म भी तो होएगा ना। जब तक ये बिल्कुल करारा ना हो जाए ना। नुस्खे तो बहुत है गाइस, अगर बच्चे को ठंड लग जाए, या तो सरसों के तेल में नमक डालकर मालिश करो, या फिर सरसों के तेल में अजवाइन पका के उससे भी मालिश करो। क्योंकि अजवाइन जो होते हैं गर्म होती है, और छाती पर उसकी मालिश करने से भी जो उसके अंदर कफ होता है ना, जमा होता है, वो भी निकल जाता है। विक्स होती है जो बेबी वाली होती है, वो भी लगाने से आराम होता है। बट मैं यही नुस्खा ज़्यादा प्रेफरेंस करती हूँ, क्योंकि ये मौसम ही ऐसा चल रहा है आजकल। इसमें ना बच्चों की इम्यूनिटी सिस्टम होता है ना, वो बहुत ही वीक होता है, कमज़ोर होता है। तो ऐसे में हमें यही नुस्खा अपनाना चाहिए घर का, क्योंकि दवाइयों से तो बहुत ही दूर रहना चाहिए जब तक बच्चा ज़्यादा। अगर इन चीज़ों से ठीक हो जाता है तो ठीक है, अदरवाइज़ बच्चा ठीक नहीं हो रहा है बाई चांस, तो आप डॉक्टर के पास जाइए। अदरवाइज आप देसी नुस्खे ही अपनाएं। दवाइयों से क्या होता है, दवाई वैसे तो ठीक कर देते हैं, लेकिन जो कफ है ना वो वैसे वहीं का वहीं जम जाता है, वो निकल नहीं पाता। तो जो ये है, इससे कफ जो है निकल भी जाता है। अगर बच्चे के छाती में कफ जमा हुआ है, या हल्की फुल्की थोड़ी सी ठंड भी है, तो वो भी ठीक हो जाएगी इससे। तो आप ये नुस्खा अपना सकते हैं। आप चाहे तो जो घर में जो लंबे वाली सुई होती है उसका यूज कर सकते हैं। मेरे को तो सेफ्टी पिन नहीं मिली एट ए टाइम, तो मैंने सेफ्टी पिन का यूज करके इसको भून लिया। गाइस जैसा आपको ठीक लगे आप ऐसा कर सकते हैं, और कमेंट में ज़रूर बताना कि ये नुस्खा किस किस ने अपनाया है। अब ये हो चुका है, अब इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं, फिर इसको जो है पीस दूंगी मैं। ये मेरी छोटी सी सिलवट्टा मम्मी ने दिया था मेरे को शादी में, इसमें जो है मैं इसको पीस दूंगी। इसको हल्का सा ठंडा होने देते हैं तब तक। ये देखो, देखो राख सी हो चुकी है। अभी थोड़ा सा ठंडा हो चुका था, अब इसको मैं जो पीस देती हूँ। मैंने इसको पीस लिया है, अब इसको प्लेट में डाल लेंगे। मैंने ले ली यहाँ पे एक बाउल, कटोरी, और इस पे लगा देती हूँ मैं सूती कपड़ा, आप सूती चुन्नी कुछ भी ले सकते जो आपके घर पे रखा हो। ये देखो है, सूती कपड़े में आपको ऐसे छानना है। अब जो है हमारा छन चुका है,
वो नीचे चला गया है। लहसुन का जो बनाया था हमने, और ऊपर जो ये मोटा मोटा सा रह गया था ये ऊपर रह चुका है। ये देखो गाइस, ये हो चुका है हमारे काकू का घरेलू नुस्खा। अब इसको मैं दूध में मिला के बाबू को दूंगी रात को, ताकि आराम से सोए बच्चा और आराम रहे। दिन में तो नहीं दूंगी मैं, क्योंकि रात को तो बच्चा सो भी जाता है, दिन में थोड़ा खेलता रहता है बच्चा, इसलिए मैं इसको रात को दूंगी। और बाद में मिलती हूँ आपसे, बाय। कौन आया? कौन आया? क्या करेगा? शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। सेवा करूँ आपकी? कौन से वाली सेवा? अच्छा, वो वाली सेवा करो। वाह जी वाह, बाय से मिलो। याद कर रहा था आपको ये बहुत ज्यादा कि मेरा भाई नहीं आया। गोदी दे दूं? आप मुझे सोते हैं ना सुबह, गुस्सा मत करना जब मैं सोऊंगा नहीं। जो करके आना फिर देख लेना। नहीं, आपकी छुट्टी है कल की। हाँ, परसों की भी है। परसों की भी छुट्टी है आपकी, कल की भी छुट्टी है। ये करो। वो टाइमिंग। मैं सेवा करो आज। सेवा करना है आपकी? हाँ, सेवा करेंगे हम। बताओ क्या सेवा करेंगे? क्या खाना बता दे पापा को। उसको दे दे, वो खा लो, वो सारा। पीने वाला पानी बस कर दिया। मेरे सेवा मानो देख लो अपने भाई को क्या कह रहा था, मेरी सेवा करो, है मानो। ये देखो बाबूजी बनते, बाबूजी बनेगा ये, बाबूजी बड़ा होके। छल्ली खाएगा? छल्ली? छल्ली क्या होता है? छल्ली क्या होता है आपको नहीं पता? पॉपकॉर्न जो खाते हो आप, जिससे पॉपकॉर्न बनते हैं, स्वीट कॉर्न। स्वीट कॉर्न खाएगा? म्यूजिक देखना है, पॉपकॉर्न खाना है, सब करना है मुझे। सब करना है। म्यूजिक चलाओगे, डांस करूंगा। डांस करोगे? टीवी में चलाओ। हे, टीवी में चलाओ। चला दो। अरे मान आयु ने तो बहुत हंसाया अपने भाई को आज। The next day. ये देखो बाबू बच्चा मानू तैयार हो चुका है, नानी ने तैयार किया आज आपको, है मानू? दिखा अपनी काजल, दिखा दो सबको। जो नानी ने काजल डाली ना बाबू को, काजल दिखाओ अपनी आज। और निन्नी आ गई बाबू को तो, नानी की गोद में निन्नी आ गई। मस्ते कर दे सबको, मस्ते। अली
बाबू आज तो बाबू ने नई ड्रेस पहनी है भाई, है ना? कहाँ जाएगा? कहाँ जाएगा आज बाबू? पूजा करने जाएगा। बाबू की पूजा होगी, है ना? माता के पास जाएगा बाबू। और उसको देखो गेम चलाता हुआ, है ना? यू क्या कर रहा है? हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय सीमा वर्मा यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे और अच्छे ही रहना। बड़ों को मेरी तरफ से नमस्ते और छोटों को मेरी तरफ से प्यार। आज कल मैं आपको बताती हूँ, मम्मी आई है और मम्मी को मानो की पूजा करानी है। अब आपको हो गई कि पहले भी पूजा कराई थी, देव मंदिर में लेके गए थे, बट मम्मी ने जो मानो की होने से पहले ही माता से वो बोल रखा था कि भी जब एक तरह से मन्नत मांग लो, कि जैसे मन्नत मांगते हैं, तो मम्मी जो है माँ काली की पूजा करती है। और फिर मम्मी ने माँ काली से मांग रखा था मानो को कि जब बेबी हो जाएगा, सही सलामत हो जाएगा, तो मैं तेरी जोड़े के साथ, मतलब कि बेबी के साथ, और जो माँ का जो भी सूट वगैरह रखते हैं उसके साथ बेबी की पूजा करेंगे। तो अब आज हम देव मंदिर जाएंगे मानो की पूजा कराने के लिए। आयु जाएगा, मैं जाऊंगी और मंजे में छोड़ देंगे। बाबू उठी उठी कर ली बाबू ने। हाँ, हम पहाड़ों में चढ़ रहे हैं। पहाड़ों में चढ़ रहे हैं। पहाड़ों में? हाँ, हाँ पहाड़ों में चढ़ रहे हैं। कहाँ जाना तेरे को? पहाड़ों में। पहाड़ों में कहाँ जाना? ये होते रहते। नासुआ देवी। ये मेरे पे नासुआ देवी। छोटी सी तो नहीं थी। मम्मी के पास एक पैसे हैं। किसके पास पैसे हैं? मम्मी के पास एक वाला। कितने पैसे हैं मम्मी के पास? एक पैसा? हाँ, 1 करोड़ दे मुझे। 1 करोड़ है? हाँ, दे मुझे। मुझे कितने दोगे आयु? पानी भर कर ले लो। लो जी, बेल कराओ जी माता रानी के नाम की। धन्यवाद माता रानी, जोड़ा कर दिया। धन्यवाद। अपने तो लगा ले। मम्मी, मम्मी। हाँ जी। 6 महीने के, जब 6 महीने का होने लगे मैंने कहा मम्मी ना पूछ। इससे मांगने देवगी तो कोतम माता है। हाँ, यह तो देवगी, ये दोनों दे रखे इसने। आज का व्लॉग कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।